हेलो माय फ्रेंड्स, आज का जो विषय है वो है पूरे साल भर में जो चर्चित जानवर हैं उनसे संबंधित। दोस्तों, ये आरआरबी, बैंकिंग, पीएससी, यहाँ तक कि यूपीएससी में भी बहुत चर्चित रहता है। तो साल भर जितने भी जीव जंतु जो संकटग्रस्त रहे हों, सुवेद रहे हों, गंभीर संकटग्रस्त रहे हों या अन्य जीव जंतु, उनके बारे में हम आज चर्चा करने वाले हैं। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। पहले चर्चा उन जातियों के बारे में जो संकटग्रस्त है, जैसे नीलगिरी तहर। यह एक प्रकार की बकरी है और तमिलनाडु का राजकीय पशु भी है। एर्नाकुलम नेशनल पार्क में पाया जाता है। वन्य जीव संरक्षण 1972 की सूची 1 में शामिल है और 2030 तक अपने आवास का लगभग 60% खोने का इस पर खतरा है। दूसरी संकटग्रस्त जाति है ढोल, जो एक प्रकार का जंगली कुत्ता है। वर्मिंग की तरह ट्रीट के कारण इसकी शिकार की मनाही है और यह भी 1972 की अनुसूची 2 के भाग 1 में शामिल है। तीसरा संगाई हिरण, दुनिया भर में केवल मणिपुर के लोकटक झील में इनकी मौजूदगी है। इनकी संख्या करीबन 260 है। इन्हें डांसिंग डियर के नाम से भी जाना जाता है। और दूसरी चीज़, लोकटक झील में तैरता हुआ केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, जहाँ पर यह संगाई हिरण आपको मिल जाएगा। तीसरी संकटग्रस्त जाति है गंगा डॉल्फिन। 2009 में भारत का जिसे जलीय जीव भी घोषित किया गया। भारत और बांग्लादेश में गंगा, ब्रह्मपुत्र, मेघना रिवर सिस्टम और कर्णाफुली सांगू रिवर सिस्टम में मौजूदगी है और 1972 की अनुसूची 1 में भी ये शामिल है। 3 अन्य डॉल्फिन प्रजातियां यांगसी, सिंधु, अमेजन नदियों में पाई जाती हैं। देश और एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर पटना यूनिवर्सिटी कैंपस में स्थापित किया गया है। अगली कैटेगरी जो है दोस्तों हमारी वल्नरेबल यानी सुवेद जातियों से, जिसमें सबसे पहले हम चर्चा करने वाले हैं ऑलिव रिडले कछुए की, जो कि आंध्र प्रदेश का पूर्वी गोदावरी तट पर पाया जाता है। मृत्यु दर घटने के लिए इनके लिए एक नया एक्शन प्लान तैयार किया गया, जिसका नाम है टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस। सॉफ्टवेयर कछुए IUCN की श्रेणी में भी इनको शामिल किया गया है दोस्तों। दूसरा है इंडियन स्टार टॉर्टाइज। भारत और श्रीलंका, पाकिस्तान में पाई जाती है और 1972 की सूची 4 में शामिल किया गया है। इन्हें घरों में भी पाला जाता है। तस्करी के कारण इनकी संख्या में बाहरी गिरावट आई है। अगली जो जाति है दोस्तों सुवेद से, वो है ग्रेट हॉर्नबिल की। तमिलनाडु के कुन्नूर में यह पहली बार देखा गया था। नीलगिरी की निचली ढलानों पर 1200 मीटर की ऊंचाई तक मिलता है। ग्रेट हॉर्नबिल नीलगिरी में देखे जाने वाले 4 हॉर्नबिल प्रजातियों में से एक है। हिमाचल के क्षेत्रों में भी यह पाया जाता है, जो उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी वनों या पश्चिमी भारत के क्षेत्रों में है। अगली गंभीर संकटग्रस्त जातियां हैं दोस्तों। इनमें से जो पहली जाति पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है पौंडीचेरी की शार्क। एक बेहद दुर्लभ समुद्री मछली है, जिसे लॉन्ग नेस शार्क के नाम से भी जाना जाता है और ये भी WPA 1972 की सूची 1 के तहत संरक्षित है। ईस्ट गोदावरी रिवर इकोसिस्टम एरिया में इसे देखा गया है। नेक्स्ट चीज़ है पेंगोलिन, जो दोस्तों चींटियां और दीमक खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा मशहूर है। ये एक प्रकार का मैमल होता है पेंगोलिन, जिसकी तस्वीर आपको सामने दिखाई दे रही है। चाइनीज़ पेंगोलिन और इंडियन पेंगोलिन की 8 प्रजातियों में से एक है। नेक्स्ट हम्प बैक्ड महाशीर, ताजी पालन की एक बड़ी मछली है। इसे टाइगर ऑफ दी वाटर भी कहा जाता है। दुनिया में केवल कावेरी नदी में यह पाई जाती है। केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक में यह मौजूद है और उसका वैज्ञानिक नाम है रेमा देवी। अगला है बेजूर गिद्ध। तेलंगाना का पलारापू क्लिफ हैबिटेट गिद्धों के लिए एक सुरक्षित आवास है। यह इसी बेजूर फॉरेस्ट रेंज के तहत आता है। प्राणहिता नदी और पेद्दावागु नदी के संगम पर यह क्षेत्र बसा हुआ है। दोस्तों, अब कुछ ऐसी जातियों के बारे में बात करते हैं जो इस साल फेमस रही, जैसे गोल्डन जैकॉल। ये सर्वहारी प्राणी है और जिसको IUCN की स्टेटस लिस्ट कंसर्न यानी कम खतरे वाली जातियों में रखा गया है। नेक्स्ट है मालाबार पाइड हॉर्नबिल, जो भी IUCN की संकट के निकट वाली श्रेणी में रखा गया है। नेक्स्ट एशियाटिक शेर, भारत में केवल गिर के जंगलों में ये पाया जाता है। भस्म वर्णी गिद्ध, यूरोप और एशिया के पर्वतीय क्षेत्रों में गर्म क्षेत्रों की ओर प्रवास करने वाले गिद्ध
इन्हें IUCN की संकट के निकट वाली श्रेणी में शामिल किया गया है।